वक्त नहीं रह पाएगा। हमें समझना होगा और पौधा लगाना होगा। अभी से पेड़ लगाओ, क्योंकि एक पेड़ को बड़ा होने में 5 से 7 साल लगेंगे। अभी बारिश आ रही है, 2 पेड़ जरूर लगाओ। सब कुछ सरकार पर मत छोड़ो। कृपया इस पोस्ट को 3 और लोगों तक शेयर करें ताकि यह संदेश भारत के हर एक निवासी के पास पहुंचे।